सोचिए, एक मछली जो अपना खुद का टॉर्च लेकर चलती है। समुद्र की गहराइयों में जहां सूरज की एक किरण भी नहीं पहुंचती, वहां रहती है एक कमाल की मछली, लैंटर्न फिश। ये छोटी सी मछली बायोल्यूमिनेसेंस की मदद से अंधेरे में खुद ही रोशनी पैदा कर लेती है, बिल्कुल एक तैरते हुए तारे की तरह। लेकिन ये रोशनी सिर्फ दिखावे के लिए नहीं है। लैंटर्न फिश इसका इस्तेमाल शिकारियों से छिपने, सिग्नल देने और अंधेरे में शिकार पकड़ने के लिए करती है। और मजेदार बात, ये हर दिन ऊपर नीचे माइग्रेट करती है, जो धरती के सबसे बड़े एनिमल मूवमेंट्स में से एक है। एक चमकती हुई मछली। सच में प्रकृति कमाल है।